हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको फिर से मेरे नए ब्लॉग वीडियो में। दोस्तों, हम अभी 3 लोग यहाँ पे काम कर रहे थे। रात के 1 बज रहा है, देहरादून डालनवाला बलबीर रोड पे। ये हमारा ये पुष्पांजलि इनक्लेव में 3 इंची का लाइन है जो छत पे, इसको हमें डाउन करना था। ये उठा हुआ था कम से कम 6-7 इंची। हमने डाउन करके देख सकते हैं कनेक्ट किया है पहला पॉइंट जहाँ पे। उसके बाद हमने पूरा 1.5x3 का लाइन पूरा घुमा करके हमने पूरा फाइनल किया। और एक फ्लोर का हमने जो ऊपर का फ्लोर है ना, उसके लिए प्रेशर का लाइन ऑटोमेटिक जोड़ा है, क्योंकि भाई उसमें प्रेशर कम मिला था। आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताना कैसा कम लगा है।